बाहर निकलते उनकी गुड़िया बीमार हो गई और उसको खांसी, बलगम, कफ, कोल्ड ठीक ही नहीं हुआ। उन्होंने इंडिया आना छोड़ दिया। 4.5 साल पहले वो मुझे मिले, मैंने कहा ले आओ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन और जब इंडिया आई 4.5 साल पहले कुछ भी नहीं हुआ उसको। अगर हमें समझ आ जाए कि बीमारी क्यों आ रही है तो ठीक करना आसान है। एक पेशेंट है मेरी पुरानी, 8 साल पहले, वो नॉर्वे रहती है, उनके बच्चे भी नॉर्वे रहते हैं, तो उनकी गुड़िया थी 1.5 साल की। वो इंडिया आए, एयरपोर्ट से बाहर निकलते उनकी गुड़िया बीमार हो गई। वहीं पे मेदांता में भर्ती हुई गुड़गांव में, और लगभग 12 दिन इलाज चला और उसको खांसी, बलगम, कफ, कोल्ड ठीक ही नहीं हुआ। और डॉक्टर ने बोला कि यहाँ इसको ये मौसम सेट नहीं आ रहा, आप इसको वापस ले जाओ वापस। वो वापस नॉर्वे जाई, ठीक हो गई, क्योंकि उसको इंडिया का मौसम सूट नहीं करा, क्योंकि पैदा हुई थी वो, जबकि उसकी मम्मी इंडियन है। 6 महीने बाद किसी शादी में फिर दोबारा आई वो बच्ची को लेके अपनी, अब बिटिया 2 साल की हो गई थी, सेम प्रॉब्लम फिर हो गई। जैसे ही वो इंडिया आई, आते ही एयरपोर्ट से बाहर निकलती, आधे घंटे बाद उसको छुपके, जुकाम, मुंह लाल हो गया, नीले पड़ने शुरू हो जाती, पहले लाल हो जाती है, नीली हो जाती है। फिर दोबारा 6-7 दिन एडमिट करी, फिर वापस ले गए उसको। इस बार उनका खर्चा भी लगा, क्योंकि उसको इस बार स्ट्रेचर पे लेके जाना पड़ा। डॉक्टरों ने बोला हमारे बस का इलाज है, ज्यादा रखेंगे तो मर जाएगी। उन्होंने इंडिया आना छोड़ दिया, उस लेडी ने इंडिया आना छोड़ दिया। 4.5 साल पहले वो मुझे मिले, ऐसे ऐसे बात है, और ये बच्ची आती है इंडिया में, ये आती है और ये प्रॉब्लम हो जाती है। मैंने कहा आप ले आओ, उसको कोई दिक्कत नहीं आएगी। कहते दिमाग खराब है, 2 बार हम बढ़ते बढ़ते बचे हैं, लाखों रुपए लग गए हमारे, और हमारा टूर भी खराब हो जाता है। अभी वो बिटिया 4.5 साल की हो गई है, 5 साल की हो गई है। मैंने कहा ले आओ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप ना इंडिया से पानी की 4 बोतलें भर के ले जाओ, और यहाँ के सौंफ, इलायची, तुलसी, 5-6 हर्ब्स ले जाओ। और जब आपने इंडिया आना हो, उससे 1 महीना पहले इसको थोड़ा थोड़ा इसके खाने में मिला के देना शुरू कर देना, और धीरे धीरे बढ़ाते जाना, बढ़ाते जाना, बढ़ाते जाना। और जब इंडिया एयरपोर्ट पे जाओ तो एयरपोर्ट से बाहर ही मत आना, पहले इससे 3 दिन पहले से इसको पूरा पानी बदल देना, इंडियन पानी देना शुरू कर देना। और जब इंडिया आई 4.5 साल पहले कुछ भी नहीं हुआ उसको, एक छींक भी नहीं आई। क्यों? क्योंकि हमने उसके बॉडी की पहले ही तैयारी कर दी इंडिया आने के लिए, क्योंकि इंडिया का पानी, इंडिया के मसाले पहले ही दे दिए उसको। अब वो असल इंडिया आती है, वो कहती बड़े बड़े डॉक्टरों ने लाखों रुपए लग गए, किसी ने नहीं ये सॉल्यूशन बताया। मैं कहा समझ होगी तो बताएंगे। कॉमन, अच्छा मैंने कोई पैसा लिया उनसे? ना मैंने एडमिट करा, ना मैंने कोई दवाई दी, कुछ भी तो नहीं दिया। क्या करा बताओ? कई बार युक्ति, आयुर्वेद कहता है युक्ति लगा के। सोचो ना क्यों हो रहा है ऐसा, कि उसको इंडिया का और बाहर का मौसम सेटल। अब करना क्या, बस वहां जाके पहले मसाले शुरू कर दिए, पानी शुरू कर दिया, धीरे धीरे बढ़ाते गए, और वहां से जब आए तो वहां का पानी साथ लेके आए। तो आधा पानी वहां का देते रहे, आधा यहाँ का देते रहे, मिक्स करके देते रहे, चलता है इधर चलते, सेट हो गई। तो क्या इसमें कोई क्या दिक्कत आई इसमें? जबकि बड़े बड़े हॉस्पिटलों में एडमिट हो लिया, कोई इलाज नहीं बताया उन्होंने। तो कई बार ना समझना पड़ता है। अगर हमें समझ आ जाए कि बीमारी क्यों आ रही है तो ठीक करना आसान है। पूरे भारत में हमारे 58 से अधिक हॉस्पिटल्स, 60 से अधिक क्लिनिक व डे केयर सेंटर्स हैं। पूरे भारत में 900 से अधिक आयुर्वेदिक, एलोपैथिक, होम्योपैथिक व नेचुरोपैथी डॉक्टर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं। भारत के हर बड़े शहर में हमारे आयुर्वेदिक हॉस्पिटल्स हैं। इनमें से मुख्य हॉस्पिटल मेरठ, दिल्ली NCR, मुंबई, लखनऊ, डेराबसी, पंचकुला और कुरुक्षेत्र में हैं। यहाँ पर किडनी फेल, लिवर फेल, कैंसर, हार्ट प्रॉब्लम, जोड़ों के दर्द, डायबिटीज, बीपी, शुगर, पाइल्स, फिशर व फिस्टुला और अन्य बड़ी से बड़ी बीमारियों को रिवर्स किया व सिखाया जाता है। अगर आप वीडियो में कही गई बात से सहमत हैं तो Y टाइप करें, सहमत नहीं हैं तो N टाइप करें।